दादी माँ, मुझे अपनी शरण में ले लीजिए। मैंने यंत्र चुराया, पर आपने मेरी जान बचाई। अब मैं समझ गया कि उम्र की झुर्रियों में जो तजुर्बा होता है वो किसी जवानी की ताकत में नहीं होता। झरने का पानी जैसे जैसे जंगल के कोने कोने में पहुंचा, सूखी घास फिर से लहलहाने लगी। दूर दूर से पक्षी, तोता, कबूतर और गौरैया उड़कर वापस आने लगे। अरे भाई, अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा। जो जंगल शमशान बन गया था, वहाँ आज फिर से हरियाली की चादर बिछ गई है। रानो बहन और दादी माँ, आप दोनों का जितना शुक्रिया अदा करे कम है। छप छप छप, देखो तो सही, ये पानी कितना शीतल और मीठा है। अब हमें प्यास से नहीं मरना पड़ेगा। आज तो ऐसा लग रहा है जैसे हमारे जंगल का नया जन्म हुआ हो। गुटरगो, भाइयों जल्दी आओ। देखो, दादी माँ ने हमें मौत के मुंह से निकाल लिया। आज से इस झरने का नाम दादी माँ का झरना होगा। तभी सामने से टुन्नू और दादी माँ रानो और बच्चों को साथ लेकर गौरव के साथ जंगल में प्रवेश करते दिखे। उन्हें देखकर पूरे जंगल में जय जयकार होने लगी। सच कहा बटी भाई, ये पानी सिर्फ हमारी प्यास नहीं बुझा रहा, बल्कि हमें ये सिखा रहा है कि अगर हम साथ हों और बुजुर्गों के तजुर्बे पर भरोसा करें तो बड़ी से बड़ी मुसीबत भी टल सकती है। समय का पहिया घूमा और बरगद के पेड़ के नीचे उस पुराना संदूक को कुकू और गुड़िया रेशमी कपड़े से साफ करते थे। दीदी देखो, दादी माँ के पीतल वाले यंत्र पर जरा भी धूल नहीं रहनी चाहिए। इसी यंत्र ने हमें मौत के रेगिस्तान में जीवन का रास्ता दिखाया था। मैं इसे हमेशा अपनी आंखों के सामने रखूंगा। सच कहा कुकू, मुझे याद है जब मैंने दादी से कहा था कि इस पुराने संदूक को फेंक देना चाहिए। आज मुझे अपनी उस बात पर बहुत शर्म आ रही है। दादी माँ, हमें माफ कर दीजिए। हमने आपकी चीजों की नहीं, आपके तजुर्बे की तौहीन की थी। देखा बच्चों, हमारे बुजुर्गों की यादें और उनकी चीजें हमारा सबसे बड़ा खजाना होती है। इन्हें सहेज कर रखना हमारा फर्ज है। दूर डाल पर बैठे हरिया तोता और हरियाली तोती रानो के बच्चों को संदूक साफ करते देख भावुक हो रहे थे। उन्हें अपनी पुरानी बातें और जंगल के पुराने दिन याद आने लगे। देख रही हो हरियाली, ये नन्हे बच्चे आज उस संदूक को ऐसे पूज रहे हैं